जब से जैन का मंथ स्टार्ट हुआ है, बहुत ज़्यादा ठंड भी बढ़ गई है और सबको थोड़ा बहुत कोल्ड कफ लगा ही पड़ा है। आपको इसके लिए मैं बहुत अच्छी रेमेडी बताना चाहता हूँ जो 100% वर्क करती है। आपको रोज सन के नीचे, जब सन अच्छा खासा आया हुआ हो, तब आप उसके नीचे सूर्य नमस्कार करिए। बहुत अंडररेटेड रेमेडी है बट बहुत वर्क करती है। सन ना रिप्रेजेंट करता है हमारी वाइटैलिटी, हमारी इम्यूनिटी को। तब जब हम सन के अंडर सूर्य नमस्कार की योगा करते हैं तो हम सन को ना कहीं खुश कर रहे होते हैं, अपीस कर रहे होते हैं। इससे आपकी जो वाइटैलिटी, इम्यूनिटी है वो बढ़ जाएगी और आपको जो भी कफ कोल्ड थोड़ा बहुत है या सर्दी लगी हुई है, आप देखोगे वो खत्म हो जाएगी। ट्राई दैट।